अल्लाह के बनाए हुए ये जानवर जब भी जम्हाई लेते हैं तो कितने डरावने लगते हैं। सबसे पहले पेलिकन, जो हमेशा खाने के मूड में रहता है, जब जम्हाई लेता है तो अपना मुंह इतना खोलता है जैसे कि इंसान को ही खा जाएगा। फिर आती है बिल्ली। वैसे तो बहुत मासूम लगती है, लेकिन जब जम्हाई लेती है तो बिल्कुल डरावनी लगने लगती है। अब बात करें गोरिल्ला की। जब भी गोरिल्ला जम्हाई के लिए मुंह खोलता है तो देखिए कितना खतरनाक लगता है। आखिर में आता है हैमस्टर। यह प्यारा सा जानवर जब जम्हाई लेता है तो बिल्कुल एक राक्षस की तरह लगता है। बेशक अल्लाह सबसे अच्छा बनाने वाला है।